किसी भी तरह की खांसी के लिए मैं आपको बहुत अच्छा घरेलू उपचार बता रहा हूँ। इसके लिए आपने क्या करना है कि 1.5 गिलास पानी लेना है, उसमें 6 तुलसी की पत्ती, आधा चम्मच उसमें अजवाइन डालना है, एक उसमें लौंग डालना है, 2 काली मिर्च डालनी है पीस के, और आपको क्या करना है कि इसको बॉईल कर लेना है। जब ये आधा रह जाए इसको छान लीजिएगा और इसमें आधा चम्मच गुड़ मिलाकर आपको इसको पीना है सवेरे और रात में। उसी प्रकार से आपको क्या करना है, रोज रात को सोने से पहले अपने मल द्वार पे सरसों का तेल लगाना है, यानी अपने एनस में सरसों का तेल लगाना है।